तो केम छो मारा तोड़ फोड़ियंस बदा मजा में। तो आज का हमारा प्लान कुछ ऐसा है। तो हमारे पास यहाँ पे दो एंटी स्ट्रेस बोल्ट, ये कुछ इस तरह से वर्क करते हैं। तो ये एंटी स्ट्रेस बोल्ट का इस्तेमाल स्ट्रेस को कम करने के लिए होता है। हालांकि मेरा स्ट्रेस इतना कम नहीं हुआ, मेरा कुछ स्ट्रेस कुछ था भी नहीं। तो ये दोनों एंटी स्ट्रेस बोल्ट को आज हम यहाँ पे मिक्सर में डाल के चलाएंगे और देखेंगे कि क्या है, मिक्सर में डालने से कुछ होता है या नहीं। वैसे तो ऐसे कुछ भी करिए, हम ऐसे जितना भी जोर लगाए उतना मैं यहाँ पे दबा देता हूँ, कुछ भी नहीं होता। सिर्फ यहाँ से बाहर आ जाते हैं, लेकिन वो वापस से नॉर्मल हो जाते हैं थोड़ी देर में। तो देखते हैं कि ये मिक्सर में डालने से क्या होता है। तो चलिए इसे फोड़ते हैं। तोड़फोड़। दोनों को डाल देता हूँ। ये गया ग्रीन और ये गया मिक्स वाला। ढक्कन किया बंद। अब चलाते हैं मिक्सर को। तो यार यहाँ पे थोड़ी देर में ही मिक्सर हमारा डांस करने लग गया था। अब यहाँ पे ओपन करके देखता हूँ कि क्या हुआ। एक तो टूट ही गया है, दूसरा चालू लग रहा है। नहीं, ये भी मतलब कि ऐसे ही थोड़ा पिचक सा गया, अंदर से कुछ इस तरह से निकल रहा है। और दूसरा देखते हैं, ये तो पूरी तरह से इसमें एक भी अंदर जो बोल था वो स्ट्रेस वाला बोल एक भी नहीं रहा इसके अंदर, और सारे बोल इसके अंदर है। कुछ इस तरह से बोल है अंदर। और ये निकला है। इसमें लाइट होती थी, लेकिन लाइट एक दिन में ही बंद हो गई थी। एक और बार डाल के इसे चलाते हैं। बंद कर देता हूँ। अब देखते हैं कुछ बचा है या नहीं। इस पन्नी में इस सबको निकाल के देखते हैं आखिर। ओहो, ये रहे जो अंदर से हमारे बॉल निकले थे वो। ये दोनों अभी तक अंदर है। तो यार देखा, कुछ इस तरह से होता है जब हम एंटी स्ट्रेस बॉल को मिक्सर में डालते हैं। यार वीडियो पसंद आई हो तो जरूर से इसे एक लाइक कर दीजिएगा, और आइडिया कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट करके जरूर से बताइएगा। और ऐसे ही मजेदार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।